समर्स में अपनी बॉडी को किस तरह से खूबसूरत बनाया जाए, उसको किस तरह से ड्राइनेस को ख़त्म किया जाए, किस तरह से उसके डार्क एरियाज़ को लाइटन किया जाए, हमारे हैंड फीट्स अगर टैन हो जाते हैं उनको किस तरह से टैनिंग से बचाया जाए, तो इस वीडियो को गौर से एंड तक ज़रूर देखिएगा। जी यहाँ पे मेरे पास है ओरिफ्लेम का फॉरेस्ट बेरीज एक्सफोलिएटिंग स्क्रब जैम, जिसको मैं अपने हाथों पे अप्लाई करके आपको दिखा रही हूँ उसका रिजल्ट, लाइव रिजल्ट। इसको 5 मिनट के लिए आप मसाज करोगे। इस स्क्रब को आप फुल बॉडी पे यूज़ कर सकते हो, नेक, हैंड, फीट, नकल्स, बॉडी पे आप यूज़ करना चाहते हो जहाँ ब्लैकनेस है वहाँ यूज़ कर सकते हो, मैनी पेडिक्योर में यूज़ कर सकते हो, और आप उसको 5 मिनट के लिए उस पार्ट को जहाँ पे इसे यूज़ कर रहे हो मसाज करोगे। फुल बॉडी पे यूज़ करें, फुल बॉडी पे 5 मिनट के लिए मसाज करोगे। यहाँ पे मैंने अपना हाथ का मसाज कर लिया है और आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ कितने सॉफ्ट एंड नीट हो चुके हैं और ये आपको एक वाज़िया क्लियर डिफरेंस यहाँ पे दिख रहा है। आगे चल के